क्या कर रही है? देखो मेरे पाँव पे इसने लाइनें मार दी हैं, पंजे मार मार के ये हाल किया इसने। इसके पंजों का असर भी नहीं होता, तो मैंने पाँव रखे हुए हैं आपने इसके सामने। ये देखिए पंजे मारे हैं इसने, ये पंजे मारे हैं इसने, देखिए। क्या क्या मसला है भाई? पंजे मार रही है तू मुझे, है? क्या मसला है? क्या मसला है बता? क्या मसला है तुझे? मैं इस तरह पकड़ के मैं तुझे क्या, शेर की खाला? मुसीबत में डाला हुआ है इसने यार बड़ी। यहाँ से पकड़ो तो ये रिलैक्स हो जाती है।